नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अदरक एक गुणों से भरपूर मसाला है। सर्दी, खांसी, पाचन और सामान्य दर्द से लेकर कैंसर, हृदय रोग और मधुमेह जैसी बीमारियों में इसके कई फायदे हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला अदरक बहुत ही औषधीय गुणों वाला पदार्थ है। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए जानते हैं अदरक से मिलने वाले फायदों के बारे में। नंबर 1, जी मिचलाना। अदरक के 20 से 30 टुकड़े शहद में डुबोकर कांच की शीशी में भरकर रख दे। इस शीशी को धूप में 4 से 5 दिन के लिए पड़ा रहने दे। जब भी आपका जी मिचलाए, इसमें से एक टुकड़ा लेकर उसका सेवन करें। गर्भवती महिलाओं को अक्सर जी मिचलाने की समस्या रहती है। ऐसे में महिलाएं इसका सेवन जरूर करें। नंबर 2, खून साफ करने में मददगार। अदरक का रस निकालकर फ्रिज में रख ले। रोजाना 1 चम्मच रस लेकर उसमें शहद मिक्स करें और सुबह खाली पेट इसका सेवन करें। खून को नेचुरल तरीके से साफ करने का ये एक सबसे बेहतरीन उपाय है। नंबर 3, डीएनए। दोस्तों, उम्र बढ़ने के साथ हमारे शरीर में डीएनए का लेवल भी कम होने लगता है, मगर रोजाना अदरक का सेवन डीएनए के लेवल को शरीर में बरकरार रखने का काम करता है। नंबर 4, पेट से जुड़ी समस्याओं के लिए। दोस्तों, पेट से जुड़ी कई समस्याओं में अदरक फायदेमंद है। जिन बच्चों के पेट में दर्द रहता है, उन्हें रोजाना शहद में अदरक का रस मिलाकर पिलाना चाहिए। ऐसा करने से बच्चों में पेट दर्द, पेट फूलने और डायरिया जैसी समस्याएं दूर हो जाती हैं। नंबर 5, जोड़ों में दर्द। अर्थराइटिस के मरीज रूटीन में अदरक का सेवन करें। अदरक के सेवन से शरीर में सूजन और हर तरह की दर्द में आराम मिलता है। नंबर 6, कैंसर से बचाव। एक शोध के रिजल्ट ये बताते हैं कि प्रतिदिन अपनी डाइट में किसी भी तरह से अदरक को शामिल कर हम कैंसर को जड़ से खत्म कर सकते हैं। स्तन कैंसर के मामले में अदरक का सेवन ट्यूमर को बढ़ने से रोकता है। इसके साथ ही ओवेरियन कैंसर में महिलाओं को बचने के लिए अदरक का सेवन जरूर करना चाहिए। नंबर 7, वजन घटाने में फायदेमंद। अदरक शरीर के एक्स्ट्रा फैट को बर्न करने में भी मदद करता है। यह आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ाता है, जिससे आपका वजन आसानी से कम हो जाता है। लगातार 1 महीने तक लेमन टी में अदरक का रस मिलाकर पिएं। आपका वजन 2 से 3 किलो तक घट जाएगा। नंबर 8, सिर दर्द और खांसी। दोस्तों, अदरक के सेवन से सिर दर्द और खांसी जैसी समस्याएं दूर होती हैं। जिन्हें लंबे समय से खांसी है, उन्हें अदरक वाली चाय रूटीन में पीनी चाहिए। आप चाहे तो लेमन टी में अदरक भी मिक्स कर सकते हैं। पानी उबालते वक्त 2 से 3 अदरक के टुकड़े उसमें डाल दें। साथ में 1 चुटकी काली मिर्च की भी डाल लें। आपकी खांसी कुछ ही दिनों में गायब हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी आज की खास जानकारी। आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही हमारी नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।